कोई बोलता बहादुर घोड़े में ज्यादा पावर है तो कोई बोलता टोचन किंग में ज्यादा पावर है। चलो फिर आज देख ही लेते हैं किस में ज्यादा पावर और कौन है असली टोचन किंग। जो लोग बहादुर घोड़े को सपोर्ट करते हैं वो कमेंट करो, और जो लोग टोचन किंग को सपोर्ट करते हैं वो लाइक और सब्सक्राइब करो। सबसे पहले आती है बहादुर घोड़े की बारी। ये ट्रैक्टर इतना पावरफुल है कि एक साथ दो ट्रैक्टर को टोचन में हरा सकता है, और इसकी टॉप स्पीड है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। अब आती है टोचन किंग की बारी। ये ट्रैक्टर एक साथ तीन ट्रैक्टर